नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नहीं जानदार शानदार वीडियो में। तो आज की इस वीडियो में इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले गोरिल्ला पॉड, जो कि आता है लगभग 400 रुपए का है और इसके जो डिलीवरी चार्जेस है वो लगभग 40 रुपए के आसपास, यानी आप इसको 400 रुपए का तो पकड़ लीजिए। 400 रुपए का गोरिल्ला पॉड आता है जो कि मोबाइल कैमरा दोनों के लिए सफिशिएंट है। लगभग कैमरा थोड़ा अगर हल्का है आपका तो भी ये काम कर जाएगा, और मोबाइल के लिए ये तो बेस्ट ऑप्शन है अगर आप एक गोरिल्ला पॉड परचेज करना चाहते हैं तो। अब सबसे पहले बात कर लेता हूँ, इसके पहले मैंने एक 200 रुपए के गोरिल्ला पॉड की अनबॉक्सिंग की थी। काफी छोटा मिनी गोरिल्ला पॉड था, तो उसकी जो लिंक है वो आपको यहाँ आई कार्ड में मिल जाएगी, आप परचेस कर सकते हो और आप उसकी अनबॉक्सिंग वीडियो भी देख सकते हैं। और अगर आपका बजट उससे थोड़ा सा ज्यादा है तो आप इसको परचेस कर सकते हैं। लगभग 400 रुपए तक का आ जाता है और काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है मेरे को। लाइट वेट है, इतना कुछ वजन है नहीं। तो चलिए सबसे पहले इसकी देख लेते हैं अनबॉक्सिंग, फिर हम करेंगे इसका रिव्यू। सो लेट्स स्टार्ट इट्स अनबॉक्सिंग। तो चलिए अब आगे अनबॉक्सिंग करने के बाद इसका बॉक्स का आउटर लुक देख लेते हैं कि हमें इसमें क्या क्या देखने मिल जाता है। सबसे ऊपर लिखा देखने मिल जाता है मोबाइल गियर P8 फ्लेक्सिबल मोबाइल गियर, और नीचे में भी वही फ्लेक्सिबल ट्राइपॉड, और बाजू में इसके देखने मिल जाता है एक माउंट एडेप्टर एक्शन कैमरा और यूनिवर्सल मोबाइल अटैचमेंट, और बाजू में देखने मिल जाता है उसके एड्रेस और वगैरह कुछ डिटेल्स आपको देखने मिल जाती है। इसका जो राइट साइड है या लेफ्ट साइड जो भी है, इसमें आपको देखने मिल जाता है कुछ डिटेल। 3 सेक्शन लेग 24 सेंटीमीटर 280 ग्राम्स का है, और ये रबर्डाइज बॉडी और कुछ काफ़ी छोटी मोटी अच्छी खासी डिटेल। ऊपर में भी बस एक बारकोड और प्रोडक्ट का नाम, और नीचे में भी बस वही सेम। तो चलिए अब इसको बॉक्स के बाहर निकालते हैं, तो अनबॉक्स करते हैं इसको। चलिए अनबॉक्स हो गया है ये। सबसे पहले हमें देखने मिल जाता है वो एक्शन सीन या एक्शन वीडियोस रिकॉर्ड करने के लिए जो हमें एडेप्टर इसके साथ देखने मिल जाता है। काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग है इन बिल्ड, और बिल्ड क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी है। बहुत हेल्प करेगा ये आपको अच्छे से अच्छे शॉट्स लेने में अगर आप कैमरा यूज़ कर रहे हो, तो बल्कि मोबाइल के लिए नहीं बना है। अब इसके होल्डर की बात करें, मोबाइल होल्डर या कैमरा होल्डर या आप कुछ भी बोल सके, मोबाइल एडेप्टर ट्राइपॉड का ये भी काफ़ी अच्छा है। बिल्ड क्वालिटी इसकी भी काफ़ी अच्छी मिलती है, आपको इसके साथ में ही मिलता है, आपको बाहर से परचेस करने की ज़रूरत है नहीं। अब आ जाता है हमारा मेन कंपोनेंट जो कि है ट्राइपॉड। ये मिल जाता है आपको इसके ऊपर स्क्रू। इसको आपको सबसे पहले निकालना होगा, तभी आप जो मोबाइल होल्डर है वो आप इसमें अटैच कर पाएंगे, नहीं तो आप कोशिश करेंगे तो ये नहीं लगेगा। तो ये देखिए, इसमें आपको वो अटैच करना है और ये आपको संभाल के रखना होगा। बहुत छोटू सा है, कभी भी गुम हो सकता है। बाकी इसकी क्वालिटी की बात करें, काफ़ी अच्छा है। आगे भी वीडियो के इसका पूरा रिव्यू बताऊंगा मैं आपको। और इसका जो नीचे का स्टैंड है वो भी रबर्डाइज है, और आप इसको कुछ इस तरह से इसमें डाल के अटैच कर सकते हो, वो आपको आता ही होगा, मेक श्योर। बाकी अच्छा है, प्रोडक्ट में कोई कमी है नहीं, मस्त है। 400 रुपये के अंदर मुझे तो वैल्यू फॉर मनी लग ही रहा है, आपको भी शायद लगेगा। मैंने डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है, आप चाहे तो परचेस कर सकते हैं। चलिए अब हम करते हैं इसका रिव्यू। सबसे पहले तो मैं बात कर लेता हूँ इसके स्ट्रॉन्गनेस की, इसके मटेरियल की। इसका मटेरियल जो है वो काफी अच्छे क्वालिटी का है। बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है, एकदम स्मूथ और लाइट वेट और अच्छा स्ट्रॉन्ग है। आपका जल्दी से ये जो गोरिल्ला पॉड है जल्दी से खराब होगा नहीं। और बाकी बात करूँ तो ये आराम से आप इसको अगर अच्छे से यूज करते हैं तो ये साल भर आपको आराम से चल जाएगा। फिर भी अगर अच्छा चल रहा है तो भी आप एक नया परचेस कर सकते हैं, अगर आपकी एक अच्छी अर्निंग चालू हो गई है यूट्यूब से। तो इससे भी अच्छा 1000-1500 का भी एक अच्छे से अच्छा गोरिल्ला पॉड आप परचेस कर सकते हैं, अगर आपकी अर्निंग अच्छी चालू हो चुकी है तो 1 साल या 6 महीने या कभी भी। और ये अच्छा लॉन्ग टर्म के लिए सबसे बेस्ट है। पर अगर आप वो छोटा वाला लेते हैं ना, मुझे उसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो इतनी पसंद नहीं आई जितनी मुझे इसकी पसंद आई है। ये मुझे बहुत प्यारा लगा। मैं तो कहता हूँ आपको ये परचेस करना चाहिए अगर आपका बजट कम से कम ट्राइपॉड नहीं तो फिर गोरिल्ला पॉड जितना है। अगर 400 रुपए तक का अच्छा बजट है आपका तो आप यही परचेस कीजिए। वो 200 वाले गोरिल्ला पॉड के पीछे मत भागिए, उसमें आपको इतना मजा नहीं आएगा जितना आपको इसमें आएगा व्लॉगिंग करने का। और एकदम ऐसी फील देता है कि जी हाँ हम व्लॉगर है, एकदम वो व्लॉगर वाली फील आती है इसमें। अब इसमें साथ ही साथ आपको ये वाला भी, जब आप कोई एक्शन सीन रिकॉर्ड कर रहे हैं तो भी आपकी काफी ज्यादा मदद कर रहा है, जो मदद करता है, जो कि आपको इसमें देखने मिलता है। बल्कि आपको 200 रुपए वाले गोरिल्ला पॉड में आपको ये चीज देखने नहीं मिलती है। और साथ ही साथ अगर इसका जो मोबाइल एडेप्टर है, इसका जो अटैचमेंट वाला, ये भी काफी अच्छा स्ट्रॉन्ग है, एकदम जल्दी से आपका फोन गिरेगा नहीं, और ये काफी लंबा जाता है। ये देखिए काफी अच्छी लंबी हाइट है इसकी। तो मैं तो कहता हूँ, मेरा अगर आप ट्रू रिव्यू माने तो वो 200 रुपए वाला परचेस ना करके आप ये भी परचेस कर सकते हैं। और मैंने इसके ऊपर भी एक कंपैरिजन वीडियो बनाई कि आपको गोरिल्ला पॉड परचेस करना चाहिए कि ट्राइपॉड परचेस करना चाहिए, कौन सा सबसे बेस्ट है। तो वो भी वीडियो आप चेक कर सकते हैं, मैंने यहाँ आई कार्ड में वो वीडियो दे दी है। तो बहुत बहुत शुक्रिया मेरी इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। और अगर आपने अभी तक इस वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करे बिना मत जाइएगा, मुझे बहुत खुशी होगी
जानकर कि आपने इस वीडियो को एंड तक देखा और चैनल को सब्सक्राइब करके गए। तो बहुत बहुत शुक्रिया मेरे इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। आखिरी में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।